अगर आप खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, पहले कभी बुखार आया था पर खांसी अभी तक नहीं गई, बार बार खांसी का धस्का छूटता है और खांसते खांसते हालत बुरी हो जाती है, तो ऐसे में आप ज़रूर प्रयोग करें गुड़ और सौंठ का। इक्वल अमाउंट में गुड़ और सौंठ लेकर आप उनकी गोलियां बना लें और गोली बनाने के लिए आप देसी घी का प्रयोग करें और फिर उसे दिन में 3-4 बार अवश्य ग्रहण। ऐसा करने से आप अपनी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। धन्यवाद।